हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल 30 रेसिपी। दोस्तों, जैसे कि आपने टाइटल में देखा है या फिर पढ़ लिया होगा, हमारा घर फाइनली बन के रेडी हो चुका है और घर की टूर भी करवाएंगे। लेकिन उसके पहले पर्टिकुलर ये घर बनाने में जिनकी एफर्ट्स लगी है उनको स्पेशल थैंक्स। तो फर्स्ट ऑफ ऑल प्रणव राजगुरु, मुहूर्त से लेके वास्तु पूजा तक और वास्तु कंसल्टेंसी सब उन्होंने किया है। ललित सोलंकी, आप घर का वीडियो जब देखेंगे तो आपको समझेगा कि ये घर में बहुत अच्छे तरीके से जगह का इस्तेमाल किया गया है। तो सीधी सी बात है, उनके लिए भी एक थैंक्स बनती है। और कंस्ट्रक्शन बहुत अच्छे से किया विजय गांवकर ने। तो ये तीनों को हार्टली थैंक यू। थैंक यू ऑल। इसके साथ मैं आपको शेयर कर रही हूँ वीडियो, पूजा विधि और वास्तु विधि के वीडियोस, और साथ ही मैं करवा रही हूँ घर की टूर। तो मेरी YouTube फैमिली के लिए ये स्पेशल वीडियो बनाया है। अगले वीडियो से हम लोग नए किचन में नई रेसिपी के साथ और अलग प्रेजेंटेशन के साथ, और कुछ दोस्तों ये भी करना है कि एक अलग कुछ व्लॉगिंग भी करेंगे यही चैनल पे, तो आपको वो भी एंजॉय करना। तो फिर मिलते हैं, देखिए आप मेरी चैनल 30 रेसिपी, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तब तक आप देखिए मेरा नया घर का इंद्र इंद्राणी ने नमस्कार करवाना, આપણી કુલદેવી માતાજી એનું સ્મરણ કરીને એને નમસ્કાર કરવાના, આવેલા બ્રાહ્મણોને નમસ્કાર કરવાના, આ ઘરના પ્રધાન દેવ વાસ્તુ દેવતા છે એ વાસ્તુ ભગવાનને પ્રણામ કરવાના। ઓમ શ્રીમન્માયા દેવતાય નમઃ, ઓમ ઇષ્ટ દેવતાભ્યો નમઃ, ઓમ કુલ દેવતાભ્યો નમઃ, ઓમ ગ્રામ દેવતાભ્યો નમઃ। દેવી માતાજીનું સ્મરણ કરો, ગણપતિ ભગવાનનું સ્મરણ કરો અને પછી આપણા ઘરમાં પ્રવેશ કરશું। ગંગા સેન ગોદાવરી નર્મદા કાવેરી સરયો आयुर्नाश्यति प्रस्यतां प्रतिदिनं याति क्षयं यौवनम्। My appetite, don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire.
chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here